आप जानते हैं आजकल लोग गाड़ी की जगह हेलीकॉप्टर बुक कर रहे हैं शादी में। कितना खर्च आता होगा इसको बुक करने में। तो और हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल खेती करने में भी यूज किया जा रहा है। हेलीकॉप्टर को बुक करना इतना सस्ता हो गया कि हर कोई इसे बुक कर रहा है। चलिए जानते हैं। उससे पहले अगर आप इंडिया से हो तो चैनल सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो ये क्या दिखाई दे रहा है आपको। तो लग्जरी एयरबस हेलीकॉप्टर की कीमत मात्र 100 करोड़ तक की होती है, लेकिन आजकल कई प्राइवेट कंपनी है जो की 5 से 10 करोड़ तक की हेलीकॉप्टर बना रही है। इस हेलीकॉप्टर में ज्यादा से ज्यादा 2 से 4 लोग ही बैठ सकते हैं और ये वही हेलीकॉप्टर है जिसमें सस्ते गाड़ी की तरह बुक किया जा रहा है। इस हेलीकॉप्टर को दिन के हिसाब से नहीं बल्कि घंटों के हिसाब से बुक किया जाता है। इन हेलीकॉप्टर को कम से कम आपको 2 घंटे तक का बुक करना होगा और जिसे बुक करने में 2 से 2.5 लाख का खर्च आता है। वही 2 घंटे से ज्यादा बुक करना है तो आपको हर घंटे के लिए 50,000 देना होगा। वीडियो पसंद आया चैनल सब्सक्राइब करो।